एक शरीर है मेरा जिसमें दो आत्माओं का वास है। एक शरीर है मेरा जिसमें दो आत्माओं का वास है। मैं फिर से ये कहता हूँ, घर के बाहर छोटा होके भी सम्मान बड़ों वाला मिलता है, और घर पे मैं बड़ा होके भी बच्चा बन के रहता हूँ। मेरा फायदा उठाने की सोचते हैं ना जो, उनके लिए वफादार नहीं हूँ। मेरे दुश्मनों की चालें मैं कामयाब नहीं होने देता, और मेरे घर वालों को लगता है मैं समझदार नहीं हूँ। एक शरीर है दो मनुष्य लगता मेरे भीतर रहते हैं, विनाश काले विपरीत बुद्धि सब कुंडली देख के कहते हैं एक